मैं ना तो मोहे लेगी कोठा में खींच के, रंडी ने मारा हुआ तो जांगन में भींच के। बात सही बताओ भेड़े, ऐसा लग रहा है जैसे बेल में टिंडा लटका है ना। और यहाँ की बताई कैसे लग रहा हो, और यहाँ की बताओ बा ई कैसे लग रहा हो। बा मोत ऐसा लग रहा हो जैसे बैंगन को भूरता।